वेल्डिंग प्लांट ब्लोर साफ़ धूड़ मिट्टी 3-4 साल से ना, बहुत अच्छा वेल्डिंग प्लांट है, लाहौर से लिया था हमने, बेहतरीन। इसमें कहते हैं डबल फीचर है, मतलब एक गर्म हो जाए सर्किट दूसरे पे शिफ्ट हो जाता है कोई ऑटोमेटिक, लेकिन मैंने इस्तेमाल किया है, बेहतरीन चल रहा है। इसमें ना 12 नंबर ही राड इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो बेहतरीन है। इसको नॉर्मल स्विच सॉकेट पे भी चल जाता है। तो आज इसकी मैं कहा चलो सफाई कर लेता हूँ। तो ये कंपनी अच्छी, इसका हमने ग्राइंडर भी लिया हुआ है, ये वाला, ये भी बहुत अच्छा है। इसके बस बैरिंग ख़राब हो गए हैं ऊपर वाले ना, जहाँ पे डिस्क लगती है, तो वो थोड़े वाइब्रेशन करती है जब नई डिस्क लगाएं तो